Okay, now we come to these two characteristics, permittivity and permeability. Permit means what? Allow karna, to allow. So, wo characteristic, that characteristic of the medium which will allow electric field to go is permittivity. So, medium do kaam karta hai, some part is absorbed, some part is carried through in the medium. So, permittivity kya relate karti hai? How much is carried through, not how much is absorbed. पहले मैंने आपको कहा था तो 1/4πε is the absorbing factor. What is allowed is given by permittivity. Okay. What is allowed in magnetic field is given by permeability. So these are the quantity related to from the source to the point how much part is allowed. Right? Jaise, how much part is here? Q upon R square is produced in electric field. And when it reaches here, how much it is? 1/4πε0. Okay? Again, IdL upon R square is produced here. How much it reaches after the medium? Mu naught upon 4π. मल्टीप्लाइड बाय दिस क्वांटिटी विच इज प्रोड्यूस्ड हियर. तो ये दोनों फैक्टर क्या काम करते हैं? आंसर है, ये दोनों फैक्टर जो प्रोड्यूस होता है सोर्स से उसको वो कम कर देते हैं. राइट? तो ये देखिए, यहां पर ये इसके साथ मल्टीप्लाइड है और ये इसके साथ मल्टीप्लाइड है. दिस मच इज अलाउड टू मेक इलेक्ट्रिक फील्ड, दिस मच इज अलाउड टू मेक मैग्नेटिक फील्ड. ये दोनों का डिफरेंस है. ओके? और इनका काम क्या है? सोर्स से जो बना उसको कम करके पॉइंट तक पहुंचाना. ठीक है, होता है. दैट इज द नेचर्स कैरेक्टरिस्टिक एंड दैट इज व्हाट वी हैव ऑब्जर्व्ड द रिलेशन बिटवीन द क्वांटिटीज. ये जो दोनों क्वांटिटीज हैं, ये दोनों अपना नेचर दिखाती हैं, अपनी क्वांटिटी दिखाती हैं. एंड देयर इज अ वेरी पिक्यूलियर रिलेशन बिटवीन द टू एंड दैट रिलेशन वी हैव ऑब्जर्व्ड इन स्पीड ऑफ लाइट, बिकॉज द लाइट इज मेड बाय इलेक्ट्रिक फील्ड एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड बोथ. यहां पर अगर हम ई नॉट अपॉन एप्सिलॉन नॉट करें, एप्सिलॉन नॉट इंटू म्यू नॉट, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू कितनी? 8.85 × 10 to the power -12. ओके? और म्यू नॉट अपॉन 4π की वैल्यू हमको पता होनी चाहिए. टेन टू द पावर कितना बताया आपने? म्यू नॉट की जो वैल्यू है दैट इज फाउंड टू बी 10⁻⁷. हाउ मच? 10⁻⁷. सिंपल. सो वी विल राइट इट 10⁻⁷. ओके. This is almost 9. अब ये कितना आता है देखिए. म्यू नॉट की वैल्यू को देखिए, 1/4π. इसकी वैल्यू हमको मिलती है 10⁻⁷. 1/4πε0. इसकी वैल्यू हमको मिलती है 9 × 10⁹. ये दोनों वैल्यूज इस तरह से है, इसको नोट कर लीजिए. यहां से हमने एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू निकाली. तो अगर हम ये करना चाहते हैं एप्सिलॉन नॉट इंटू म्यू नॉट, तो यहां से एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू लेंगे कितनी आएगी? 1/4π × 9 × 10⁹ मल्टीप्लाइड बाय म्यू नॉट.
mu naught is equal to 4 pi into 10 to the power minus 7. 10 to the power minus 7. This is epsilon naught into mu naught. So, ye cheez abhi nahi aayi hai. This you should remember that mu naught upon 4 pi is 10 to the power minus 7, while 1 upon 4 pi epsilon naught is 9 into 10 to the power 9. ये क्या है? कूलम्स कांस्टेंट विच डिपेंड्स अपॉन परमिटिविटी. ठीक है, दिस इज परमीएबिलिटी एंड म्यू नॉट अपॉन 4 पाई इज इन मैग्नेटिक फोर्स. ओके, अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इफ यू मल्टीप्लाई द टू, देन हाउ मच इट कम्स टू बी, 4 पाई इज कैंसल्ड एंड This is equal to this much. इसको हम क्या लिख सकते हैं? देखिए, 10 to the power minus 7. This means 1 upon 10 to the power 7. कर सकते? This is equal to 1 upon 9 into 10 to the power 9 plus 7. 16. This is equal to 1 upon 3 into 10 to the power 8 square. And we all know this is a constant. What is this constant? The speed of light. Therefore, we can always write it 1 upon c square. So, 1 upon c square is a constant. And what was this? Epsilon naught into mu naught. So, हमको रिजल्ट क्या मिला? Epsilon naught mu naught is equal to 1 upon c square. A constant. ये. This is the very famous relation of the space which has got permittivity and permeability. Again, we can derive it. The velocity of light depends upon permittivity and permeability of the space. And how much is this value? 1 upon root epsilon naught mu naught. Because light consists of electric field and magnetic field propagation. Light mein electric field aur magnetic field chalte hain. मूव करते हैं, इसलिए कौन सी प्रॉपर्टी उनको अफेक्ट करती है? परमीएबिलिटी एंड परमिटिविटी. देयरफॉर इट इज अफेक्टेड बाय बोथ एंड इट इज रिलेटेड टू बोथ. दिस इज द फेमस रिलेशन. सी इज इक्वल टू 1 अपॉन रूट एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट. ओके, सो नाउ यू आर कन्वर्सेंट विद द प्रॉपर्टी ऑफ द स्पेस विच अलाउज मैग्नेटिक फील्ड एंड व्हाट इज दैट नोन एज परमीएबिलिटी. ये परमीएबिलिटी कॉन्स्टेंट है, बट वेन द मीडियम चेंज दिस परमीएबिलिटी चेंजेस. जैसे डिफरेंट मीडियम हम रखेंगे, यहां मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स है करेंट और इधर हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं पॉइंट पी पे. बीच में हमने मीडियम चेंज कर दिया. वी हैव पुट कॉपर, एल्यूमिनियम, आयरन, एयर, गैसेस, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, मेनी मीडियम्स वी कैन चेंज एंड वी विल फाइंड द मैग्नेटिक फील्ड इज डिफरेंट. व्हाट डज दैट मीन? परमीएबिलिटी फॉर डिफरेंट मीडियम इज डिफरेंट. ग्रेविटी में क्या होता है? इफ वी हैव ए मास हियर, देन हियर द ग्रेविटेशनल फील्ड इज सेम. आप जो भी बीच में मीडियम रखिए, डज नॉट मैटर. इलेक्ट्रिक फील्ड, it is affected by the property of the medium. What is that property? Permittivity. Magnetic field, there is a difference for different medium, that is permeability of the medium. Okay, so this is how medium is affecting the magnetic field. Okay, now ek choti si cheez, iski unit bataiye kya hogi permeability ki. Magnetic field se hum log nikal sakte hain isko. परमिटिविटी परमीएबिलिटी की यूनिट डीबी इज इक्वल टू
mu naught I dl साइन थीटा अपॉन आर स्क्वायर। इससे हमको म्यू नॉट की वैल्यू निकालनी है और ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। डीबी की वैल्यू आपने पहले निकाली हुई है पिछले चैप्टर में, मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट क्या होती है, टेस्ला। ओके, उससे हम इसको बना सकते हैं। ये है टेस्ला, दिस इज वॉट डीएल, जल्दी बोलिए, मीटर, मीटर स्क्वायर। नीचे क्या बचा, 1 मीटर, उसको यहां ले आइए। अब ऊपर सिर्फ क्या बचता है, आई, दैट इज एम्पियर, नीचे आ जाएगा एम्पियर पर एम्पियर, टेस्ला मीटर पर एम्पियर, साइन थीटा इज द रेशियो, नो यूनिट। तो ये हमारी यूनिट बन गई डीबी की, यूनिट टेस्ला मीटर पर एम्पियर और टी एम, टेस्ला मीटर पर एम्पियर। ठीक है, तो आप यूनिट्स याद रखेंगे, म्यू की हो या एप्सिलॉन की हो, दोनों की। ओके, अब अभी तक हमने ये पढ़ा कि बेसिक लॉ जो मैग्नेटिक फील्ड को दिखाता है वो कौन सा है, बियो सावर्स लॉ, कि मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स क्या माना गया है, ए वेरी स्मॉल करंट कैरिंग एलिमेंट, छोटा सा, ठीक है, और उसके कारण ये मैग्नेटिक फील्ड बनता है। देयर मे बी सर्टेन स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस जब हम थीटा को चेंज करते, सपोज दिस पॉइंट, ये वाला, दिस इज स्ट्रेट लाइन और दिस एंगल इज 90 डिग्री। इफ दिस एंगल इज 90 डिग्री, व्हाट विल बी द चेंज इन द फॉर्मूला, दैट विल बी 1 IDL अपॉन आर स्क्वायर। ओके, नाउ अदर थिंग इज, सपोज हियर इज ए कंडक्टर एंड दिस इज डीएल, करंट इज फ्लोइंग इन इट and we have taken our point here P. Now what is the angle here, 0, kyun, kyunki this is the R and this is DL and the angle between two is 0. In that case what will be the magnetic field, yes, so this gives us a very important conclusion, the magnetic field along the axis of the conductor is 0. इसको नोट कर लीजिए, मैग्नेटिक फील्ड अलोंग एक्सिस ऑफ ए करंट कैरिंग कंडक्टर इज 0. ठीक है, इसे याद रखिएगा, अगर इस कंडक्टर में ऐसे करंट फ्लो हो रही है तो इधर इधर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, पर यहां कैसा होगा मैग्नेटिक फील्ड, 0 अलोंग द एक्सिस। ओके, नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दिस वी कैन स्टडी द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ स्ट्रेट कंडक्टर, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू करंट इन डिफरेंट शेप्स। ये एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर में करंट फ्लो हो रही है, दिस इज ए स्ट्रेट कंडक्टर, इसके कारण आर डिस्टेंस पर जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा एट सर्टेन डिस्टेंस, वो मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, ऐसे ऐसे ऐसे, किस तरह से। तो दो चीजें मैग्नेटिक फील्ड में होती हैं, वन इज स्ट्रेंथ, इंटेंसिटी, दैट वी कॉल मैग्नीट्यूड, अदर इज डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड निकालना बियो सावा लॉ से थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, वी विल गो फॉर डायरेक्शन। देखिए ये डीएल, दिस इज अवर पाम,
और इस जगह पर पाम पर परपेंडिकुलर। तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड किधर आया, ये पाम पर परपेंडिकुलर, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, दिस वन, इज इट क्लियर, समझ आया। अच्छा, अब मैंने ये बोला यहां डायरेक्शन बताइए, सो दिस इज करंट फ्लोइंग, आई पुट इट लाइक दिस, और अब डायरेक्शन किधर है, इस तरफ। यहां डायरेक्शन बताइए मैग्नेटिक फील्ड की, यू पुट इट लाइक दिस और पाम को ऐसा घूम, डायरेक्शन इधर आ गई। यहां पर डायरेक्शन निकालनी है, ऐसे आ गई, यहां की डायरेक्शन ऐसी, ये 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 और ये, कैसा दिख रहा है आपको ये डायरेक्शन, दिस इज ए सर्कल। हर जगह पर उस सर्कल पर टेंजेंट बना दे तो वो क्या दिखाती है हमको, डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, करंट कैसी फ्लो हो रही है ये, तो ये रहा ये मैग्नेटिक फील्ड, ये करंट फ्लो हो रही है और इस करंट के रिलेशन में यहां पर ये एक्सिस बनाकर हमने इसको पकड़ा और किसी भी पॉइंट पर यहां मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, ऐसा, यहां पर ऐसा, यहां पर ऐसा, ऐसे ऐसे ऐसे, ये ठीक है। अब यहां पर मैग्नेटिक फील्ड ऐसा होना चाहिए या ऐसा होना चाहिए, दोनों टेंजेंट हैं तो हमने हाथ रख के देखा राइट हैंड है इसलिए इधर होगा, दिस डायरेक्शन, ये। तो हमने ना राइट हैंड कर्ल रूल बनाया, द राइट हैंड कर्ल रूल सेज दैट इफ वी प्लेस अवर थंब अलोंग द एक्सिस एंड बेंड अवर फिंगर्स इन द शेप ऑफ ए कर्ल, ये, सो द डायरेक्शन ऑफ कर्ल विल शो द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, समझ आया, ये तो बहुत आसान है। यहां पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, हाथ रखो मोड़ दो, यहां निकालना है ऐसे रखो मोड़ दो, ये किसकी डायरेक्शन में, इलेक्ट्रिक करंट। अब हमने इसमें करंट ऐसे कर दी तो ये ऐसा चला गया, करंट डाउनवर्ड, और अब परपेंडिकुलर टू द पाम ये आ गया, दिस इज डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, नाउ दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, दिस दिख रहा है, सो दिस इज राइट हैंड कर्ल रूल। अब दूसरी चीज देखिए, ये हमारे पास एक कंडक्टर है, यहां हमने बैटरी लगाई और इसमें करंट फ्लो करा दी, ये ऐसे करंट फ्लो हो रही है लाइक दिस। अच्छा, इस करंट को देखिए, यहां पर करंट की डायरेक्शन किधर है, ऐसी, मैग्नेटिक फील्ड सेंटर में किधर बनेगा, ये सेंटर में, किधर बना, अंदर की तरफ, ठीक है, यहां पर आकर करंट ऐसी हो गई। अब हमने ये रखा लेकिन सेंटर तो इधर है, तो हमने अपने हाथ को ऐसा घुमाया और ये पाम पर परपेंडिकुलर बनाया, फिर से राइट हैंड ऐसा रखिए, ऐसे मोड़िए, पाम पर परपेंडिकुलर किधर जाएगा, अंदर की बाहर, ये किधर मुड़ा, अंदर की तरफ, ठीक, ये करंट ऐसे घूम रही लगातार। अब यहां पर आई इस जगह पर, ये थंब, ये ऐसा किया, ये और ऐसा मोड़िए, परपेंडिकुलर टू दिस, मतलब इसको हमको 90 डिग्री पे मोड़ना है, ये 90 डिग्री पे मोड़ा, किधर आया, अंदर की तरफ। यहां पर रखकर देखिए करंट ऐसे फ्लो हो रही है, इसको क्या बोलेंगे, क्लॉकवाइज, ये यहां करंट आई और यहां हमने रखा ऐसे, ये पाम ऊपर गया, मोड़ा किधर गया, अंदर की तरफ। दैट मीन्स वेयर एवर इज द करंट, ऑल डीएल डीएल डीएल
will make at the center a magnetic field whose direction is inside. और वो कैसी है? ऐसी, यानी this is direction of the magnetic field. ये अब इससे हमको एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मिली. क्या? अगर इसमें करंट फ्लो होती है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसा होता है? सर्कल. अगर सर्कल में करंट फ्लो होती है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसा होता है? स्ट्रेट. और दोनों में एक ही रूल है, राइट हैंड रूल. अब राइट हैंड कर्ल रूल और सिंपल हो गया और अट्रैक्टिव हो गया. कैसे अट्रैक्टिव हो गया? ये कर्ल बनाया हमने. इफ दिस इज द करंट इन ए स्ट्रेट कंडक्टर देन दिस रिप्रेजेंट्स मैग्नेटिक फील्ड. इफ दिस रिप्रेजेंट्स इलेक्ट्रिक करंट देन दिस रिप्रेजेंट्स मैग्नेटिक फील्ड. समझ आया? तो दोनों में से किसी एक को क्या बना लेना है? करंट. दूसरा ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा? मैग्नेटिक फील्ड. और एक ही नोटेशन से दोनों काम हो जाएंगे. इसको क्या बोलेंगे? स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर. इसको क्या बोलेंगे? करंट कैरिंग कॉइल, करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल. ठीक है, ओके. तो ये इस तरह से डायरेक्शन हमने देखी. ओके, सो अब इसकी डायरेक्शन हम यहां पर बनाते हैं एंड इन द डायग्राम इट विल अपीयर लाइक दिस. ये इस तरह से, दिस इज करंट. अब इस करंट में ये बताइए मुझे, इसे मुझे कैसे लगाना चाहिए? ऐसा ऊपर से देख रहा हूं, ऊपर से क्लॉकवाइज, ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज. कैसा बनाऊं? टेल मी. अंगूठा ऊपर करो. हाँ, सर्कल ऊपर से देखो कैसा दिखता है, क्लॉक की एंटी क्लॉक. वेरी गुड, ऐसे ही देखना. समझ में आया? और आपके क्वेश्चंस ऐसे ही आएंगे कि हम इसको ऊपर से देखते हैं, नीचे से देखते हैं. जरा नीचे से देखिए कैसा घूम रहा है उंगली, क्लॉक की एंटी क्लॉक. घड़ी रखो वहां पर. कैसा? तब भी एंटी क्लॉक. श्योर? ठीक है, सो इट इज एंटी क्लॉक. समझ आया? करंट ऊपर जा रही है, ये नीचे से हम देख रहे हैं ऐसा. वेरी गुड, ऐसा. वो क्लॉक है, एंटी क्लॉक है. देखिए देखिए. ओके ओके, ये ऐसा. अब मैं आपको ऊपर से दिखाता हूं कैसा है. अब मैं आपको नीचे से दिखाता हूं, वैसी तो घुमा रहा हूं मैं. तो ऊपर से देखेंगे तो कैसा है? एंटी क्लॉक. और नीचे से देखते हैं तो क्लॉक. हमेशा उल्टा होता है, याद रखिए. ठीक है, सो इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन में आप देखें कि आप किस तरफ से देख रहे हैं. इस तरफ को हम क्या बोलेंगे? वेयर द करंट इज कमिंग. नीचे वाले को क्या बोलेंगे? द करंट इज गोइंग. समझ आया? ओके, दैट मेक्स द डिफरेंस. उसको मैं अभी यहां बनाकर दिखाता हूं. फिलहाल ये ऐसा बनता है एंड आई विल मार्क इट लाइक दिस. अब उसे मुझे ऐसे बनाना है करंट के फॉर्म में. इसको मैं सारे डायग्राम को ऐसा कर देता हूं एंड दिस शोज द करंट गोइंग इन, दिस शोज द करंट कमिंग आउट. व्हेन द करंट इज गोइंग इन तो मुझे अंगूठा कैसा रखना है? अंदर की तरफ. और ये आया, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड. और ये क्या है? आई विच इज गोइंग इन, दिस आई इज कमिंग आउट. इफ दिस आई इज कमिंग आउट तो मुझे कैसा रखना है? बाहर की तरफ. और अब देखिए कर्ल किधर है? दिस वे, दिस इज बी. ये कैसा है? This is ये clockwise and anti-clockwise. Okay, यहां पर magnetic field की direction किधर है? Sorry, current की direction किधर है? अंदर की तरफ. यहां current की direction किधर है? बाहर की तरफ.
ओके, अब दूसरी चीज देखिए, इसको अब मैं बना देता हूं आई, ये सर्कल हमने लिया और इस रिंग में करंट फ्लो कराई लाइक दिस। यहां पर मैग्नेटिक फील्ड किधर बनेगा, अंदर की बाहर? अंदर की तरफ। अंदर की तरफ मुझे कैसा दिखाना है? ऐसे। आई अगर ऐसा फ्लो होता है तो बी ऐसा बनेगा, और अगर इफ दिस आई इज इन दिस डायरेक्शन बी इज कमिंग आउट। तो अब इस तरह के डायग्राम आपसे तुरंत तुरंत बनने चाहिए। समझ आया? ओके, सो दिस इज अबाउट द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड्स। ओके, मैग्नेट के बारे में अगर हम बात करेंगे थोड़ा सा, देखिए मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। मैग्नेट वैसा ही इमेजिन किया गया है जैसे हम इलेक्ट्रिक डायपोल को इमेजिन करते हैं। इलेक्ट्रिक डायपोल में दो चार्जेस हैं अपोजिट टू ईच अदर, वन इज प्लस एंड वन इज माइनस। मैग्नेट में दो अपोजिट पोल होते हैं, वन इज नॉर्थ एंड वन इज साउथ, नॉर्थ एंड साउथ। इलेक्ट्रिक डायपोल से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती हैं, प्लस से निकल के माइनस पर जाती हैं। मैग्नेटिक डायपोल में मैग्नेट में नॉर्थ से निकलती हैं और साउथ में जाती हैं। कहां से निकलती हैं? नॉर्थ। नॉर्थ से निकलेगा तो वहां इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा होगा? कमिंग आउट। दिस इज ए बार मैग्नेट, दिस रेड वन इज नॉर्थ, नॉर्थ। तो यहां से लाइन आउट जाएंगी और यहां पर इन जाएंगी। तो हमने एक पहचान बना ली, डिस्टिंक्शन बना ली। इफ द लाइन्स आर कमिंग आउट, व्हाट पोल इज दैट? नॉर्थ। एंड इफ द इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स आर गोइंग इन, व्हाट पोल इज दिस? इफ इट इज ए बार मैग्नेट। अगर बार मैग्नेट होगा तो बाहर निकलने वाली जगह पर कौन सा पोल माना जाएगा? नॉर्थ। और जहां अंदर जाएगा वो वाला साउथ। और यही हम अपने बार मैग्नेट के एक्सपेरिमेंट में करते हैं, यही हम उसकी लाइंस बनाते हैं। ओके, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हम स्टडी करेंगे। और फिलहाल हम क्या समझते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जहां से बाहर निकलता है ट्रेडिशनली हम उसको क्या बोलेंगे? नॉर्थ पोल। ठीक है, ये कन्वेंशन सैकड़ों सालों से चला आ रहा है। तो अब यहां पर ये करंट कैरिंग कॉइल है, करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल, आगे से हम इसको लिखेंगे सीसीसीसी। ओके, अब इस करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल में यहां पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है कि बाहर आ रहा है? अंदर जा रहा है। तो यहां हमको क्या इमेजिन होता है, कौन सा पोल बन गया यहां मैग्नेट का? वेरी गुड, साउथ पोल, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है। फिर से यहां पर मैंने मैग्नेटिक नीडल लाकर रखी, ऐसे नीडल लाकर रखी, तो मैं क्या देखता हूं कि उस नीडल का ये नॉर्थ है लाल वाला और ये साउथ है। जैसे ही मैं यहां पर लाकर ऐसे रखता हूं तो मैं क्या देखता हूं कि ये ऐसे हो गया, इसने इसको अट्रैक्ट कर लिया, किसको? नॉर्थ को। तो यहां क्या बना होगा? साउथ, इसलिए उसने इसको अट्रैक्ट कर लिया। और ये देखा करंट ऐसे फ्लो होती है तो यहां क्या बनता है? साउथ। और इसको अब मैंने ऐसे याद कर लिया, ये करंट की डायरेक्शन है, तो यहां हमने नोट कर लिया इसी डायरेक्शन से। ये देखिए, ये यहां पर ये डायरेक्शन है और ये बना ये, और इसको हमने ऐसे मिला दिया, क्या कौन सा पोल बना? साउथ। ये जब होता है तो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ऐसी है बाहर, इफ इट इज कमिंग आउट तो यहां क्या बना? नॉर्थ पोल। मैग्नेटिक नीडल रखेंगे तो वो किसको अट्रैक्ट कर लेगा? साउथ को। ऐसे अट्रैक्ट कर लिया उसने, ये यहां पर ऐसे खड़ा हो गया। तो इसको
हम याद रख लेते हैं, दिस इज एंटी क्लॉकवाइज ऐसे, और ये इसकी करंट की डायरेक्शन है, तो इसको हमने इस तरह से याद कर लिया, नॉर्थ साउथ, साउथ नॉर्थ, दिस इज क्लॉक, दिस इज एंटी क्लॉक, ठीक है। तो फिर से, इफ द करंट इज इन द शेप ऑफ ए कॉइल, द मैग्नेटिक फील्ड इज अलोंग द एक्सिस, इट बिहेव्स लाइक ए बार मैग्नेट, एंड द मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर कम्स आउट स्ट्रेट इन द डायरेक्शन ऑफ एक्सिस। दोनों केसेस में, एक केस में नॉर्थ पोल बनेगा, द मैग्नेटिक फील्ड इज गोइंग इन, हियर द मैग्नेटिक फील्ड इज कमिंग आउट। नाउ वी विल स्टडी व्हाट इज मैग्नीट्यूड ऑफ दिस मैग्नेटिक फील्ड। इसका मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड हम अभी नहीं निकालते, पहले हम इजी वाला लेते हैं, एंड इजी वन इज द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल। सो वी विल डू दैट स्मॉल डेरिवेशन, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल। मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल, ये एक करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल है, इसमें करंट आई फ्लो हो रही है। यहां पर हमने मैग्नेटिक फील्ड की काउंटिंग करनी है। वी विल मेक एनी स्मॉल करंट एलिमेंट आईडीएल हियर, इफ दिस पार्ट, दिस इज डीएल, डीएल एंड दिस इज आर, दिस इज आर, व्हाट इज एंगल थीटा हियर, करेक्ट। नाउ हाउ डू वी कैलकुलेट मैग्नेटिक फील्ड बिकॉज ऑफ दिस, हमारे पास अवेलेबल क्या है, हमारे पास अवेलेबल एक फॉर्मूला है विच इज बियो सावर्ट्ज लॉ फॉर्मूला, और वो फॉर्मूला किसके कारण बी बनाता है, आंसर है सिर्फ डीएल के कारण, आईडीएल करंट एलिमेंट के कारण, पूरी लेंथ के कारण कितना बी बनेगा इसके बारे में वो नहीं बताता। इंफॉर्मेशन हमारे नॉलेज में सिर्फ क्या है, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू ओनली ए स्मॉल पार्ट, एंड दैट इज अवर स्टार्टिंग पॉइंट। We take a very small part here, DL, and according to this, there is a small magnetic field made here, DB. And we can always find out direction. We have already found out direction like this. यहाँ पर direction किधर होगी बताइए, बाहर की अंदर, अभी अभी आपने किया, इसको पकड़िए, yes, correct, it is coming out. Anyway, अभी हम magnitude calculate कर रहे हैं, what will be the magnitude because of DL? Due to small current element, due to small current element DL, DB is equal to mu naught upon 4 pi I DL sine 90 upon R square. This is the magnitude. Okay? And this direction is outward. For every element, direction is outward. Therefore, according to superposition, all are integrated, that means all are added up, sabko humne integrate kar diya, sabko add kar diya, then what will be B? Therefore B is equal to integration of this thing, mu naught upon 4 pi I DL upon R square, because sine 90 is 1. Now in this, when we are doing integration, ये integration हमको किसका करना है, answer है complete DL, जहां से start करेंगे वहीं तक आना है, so we will write it this, this means for complete right, complete ring, okay. Now therefore B is equal to, अब इसमें कौन कौन constant है,
जिसका इंटीग्रेशन में वैल्यू चेंज नहीं होगी, म्यू नॉट अपॉन 4 पाई आई आर। आर क्यों? हर पॉइंट के लिए देखिए आर सेम है, सो आर इज कांस्टेंट, वो भी बाहर आ गया। सो उनका इंटीग्रेशन म्यू नॉट अपॉन 4 पाई आई अपॉन आर स्क्वायर। देयर विल बी ए क्लोज्ड इंटीग्रेशन ऑफ डीएल ओनली। अब डीएल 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 पूरे को ऐड करिए, यहां से स्टार्ट करके यहीं तक लेकर आइए, कितना हो गया? टोटल लेंथ इज 2 पाई आर। सो इंटीग्रेशन ऑफ डीएल विल बी 2 पाई आर। सो दिस इज म्यू नॉट आई 2 पाई आर, 2 पाई आर अपॉन 4 पाई आर स्क्वेयर। देयरफोर B is equal to mu naught I upon, क्या क्या कैंसल हो गया? Yes, mu naught I upon 2R. This is magnitude of the magnetic field at the center. और direction के लिए हमने सब चीज पढ़ ली, अंदर कब होगा, बाहर कब होगा, north कब बनेगा, south कब बनेगा, like that. ठीक है? So this is magnetic field magnitude at the center. Okay, this is done. अब इसमें जो हमारे क्वेश्चन आते हैं उसको छोटा छोटा पार्ट कर देते हैं, जैसे पूरा सर्कल नहीं है, हाफ सर्कल है, तो क्या होगा? इसका हाफ बनेगा, ठीक है? 1/4 सर्कल है, 1/4 बनेगा मैग्नेटिक फील्ड। 1/4 सर्कल कैसे होता है? ये करंट यहां से आ रही है, नहीं Not this way. थोड़ा सा मैं इसको ठीक करता हूं। ये करंट यहां से आई और ये ऐसे 1/4 ऑफ ए सर्कल बनाया, और 1/4 ऑफ सर्कल बनाकर वो यहां से निकल गए। What is magnetic field here? ये डिस्टेंस जो है, this distance is r. So our answer is the current flowing is I. किस किस के कारण यहां मैग्नेटिक फील्ड बनेगा? ओके, तो यहां मैग्नेटिक, ओके, तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बनाने के लिए हमने देखा देयर आर 3 कंपोनेंट्स यू हैव टू कंसीडर। ये चीज मैं आपको बताना चाहता हूं। ये एक कंडक्टर है, इसमें करंट कैरी हो रही है, इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। ये एक कंडक्टर है, करंट कैरी हो रही है, इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। ये एक कंडक्टर है, इसके कारण भी मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा? सम ऑफ ऑल द 3। नाउ दिस पॉइंट इज ऑन द एक्सिस ऑफ दिस कंडक्टर, हाउ मच विल बी मैग्नेटिक फील्ड ऑन द एक्सिस? 0, बिकॉज ऑफ दिस 0। समझ आया? दोनों के कारण कैसा है? 0। तो इसके कारण जो बनेगा, दैट विल बी दी नेट मैग्नेटिक फील्ड, एंड दैट इज 1/4 ऑफ ए सर्कल, 1/4 ऑफ ए सर्कल। और हर एलिमेंट के कारण डायरेक्शन किधर होगी? हर एलिमेंट के कारण ये हमने ऐसा रखा, ये ऐसे, डायरेक्शन किधर आएगी? अंदर की तरफ, ठीक है? हर एलिमेंट के कारण अंदर है, तो सुपरपोजिशन होके नेट मैग्नेटिक फील्ड किधर मिलेगा? अंदर की तरफ। So all will be added up, और ये कितना बन जाएगा? 1/4 of mu naught upon 2R, ये। अच्छा, हाफ सर्कल होगा तो क्या होगा? ये शेप देखिए, ठीक है? इसके कारण कितना हुआ? 0। इसके कारण कितना हुआ? 0। इसके कारण कितना हुआ? ये। अब इसका ना हमने एक जनरल फॉर्मूला बना लिया। जनरल फॉर्मूला कैसे? देखिए,
ये कंडक्टर है, दिस कंडक्टर इज कैरिंग करंट दिस वे एंड इट गोज दिस वे आई. What is the magnetic field at this point O? This point O with respect to this conductor lies at the axis. So because of this straight part, zero. Because of this straight part, zero. Now because of this, kitna? So this angle we have to measure and this angle is theta. If this angle is complete 360 degree, then how much will be the magnetic field? ये किसके लिए होता? फॉर कंप्लीट. अब हमने ना इसके 360 पार्ट कर दिए तो एक डिग्री के लिए मिल गया हमको, और उसमें से हमको कितना डिग्री लेना है? थीटा. समझ आ गया? ए सिंपल मैथमेटिक्स. एक डिग्री के लिए कितना हुआ? 1/360. थीटा डिग्री के लिए थीटा 360. दिस बिकम्स ए जनरल फॉर्मूला, बिकॉज इन थीटा इफ यू पुट 180 डिग्री तो हाफ सर्कल हो गया. क्वार्टर सर्कल के लिए कितना रखेंगे? 90, तो 1/4 हो गया. सो दिस इज ए जनरल फॉर्मूला, ये आपको इस तरह से याद रखना. लेकिन एक चीज याद रखिए कि अगर हम इसको ऐसा बना देंगे, दिस व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड हियर. तो यहां पर हमने इसके तीन पार्ट बनाए बिकॉज ऑफ दिस करंट इट इज ऑन द एक्सिस, सो नो मैग्नेटिक फील्ड बिकॉज ऑफ दिस. इसके कारण कितना होगा? 1/4 ऑफ म्यू नॉट आई अपॉन 2R. क्या इसके कारण जीरो है? नहीं है, क्योंकि वो उसकी एक्सिस पर नहीं है. यहां पर हम अटक जाएंगे. समझ गए? नहीं बनेगा. इसलिए क्या जरूरी है कि स्ट्रेट पार्ट पर कहां होना चाहिए? स्ट्रेट पार्ट ऑल शुड बी डायरेक्टेड टुवर्ड्स दी यस एक्सिस. अगर ऐसा नहीं है तो हमको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए कि अगर एक्सिस पर नहीं आता है तो कितना होगा. राइट? ओके, दैट वी विल डू इन द नेक्स्ट क्लास. दैट इफ देयर इज ए स्ट्रेट लाइन and then what will be magnetic field at different points, right? That we'll do tomorrow. Thank you.